तो जी अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू विद अनदर व्लॉग। अगर अभी तक इस चैनल पर आप न्यू हैं तो काइंडली चैनल को कर दें लाइक एंड सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिलता रहे। नहीं। तो जी क्या हाल चाल है सबका, खैर खैरियत से हैं उम्मीद करता हूँ। मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ यार, ठीक है, लेकिन गर्मी बहुत ज़्यादा है। अच्छी भली रूटीन सेट हुई थी यार, सुबह टाइम से उठना, नमाज़ पढ़नी, वॉक शाक करनी, ठीक है, और अभी सारी रूटीन ख़राब हो गई है। सुबह लेट उठता हूँ, नमाज भी नहीं पढ़ता, ना ही वॉक होती है। बहुत मैं टेंशन में हूँ इस वजह से, डिप्रेशन, ठीक है। और अभी आज सुबह उठा हूँ तो सिर्फ चारा लेके आया हूँ। उसके बाद घर गया, चेंज नहा के फ़्रेश हुआ, नाश्ता किया और थोड़ा काम शाम था वो किया है, ठीक है। अभी आया हूँ हवेली में, और जी आया क्यों हूँ क्योंकि ईंटें आ रही हैं। कल ये कुछ आ गई थी हमारी ईंटें, ठीक है, और बाकी जो हैं अभी वो भाई ने कॉल किया कि भाई हम भेज रहे हैं, आप आके ख़ुद काउंट करके उतरवा लें। मैंने कहा जी चलो ठीक है, मैं आ जाता हूँ। और अभी मैं जा रहा हूँ फ़िलहाल उधर उनके पास, उनको पेमेंट करनी है वो करते हैं और फिर देखते हैं नेक्स्ट रूटीन क्या है हमारी। तो यार आसमान पे बादल हैं हल्के हल्के से, ठीक है, लेकिन सफोकेशन बहुत ज़्यादा हुई है, यानी कि हबस बहुत ज़्यादा हुई है, ठीक है। तो चलें जी, अभी फ़िलहाल चलते हैं, पेमेंट करते हैं और फिर आपसे मिलते हैं। हाँ जी, तो जी अभी हम पहुंच चुके हैं भट्टे पे, ठीक है। ये ईंटें लगी हुई हैं, आप लोगों को नज़र आ रही होंगी। ये भाई भी इधर आ रहे हैं, पैसे दे के कौन नहीं आता। तो भी भाई को पैसे देते हैं और फिर निकलते हैं जी। क्या हाल है जनाब? तो जी भाई को बकाया पैसे भी दे दिए हैं और भाई कह रहे हैं कि आज है जो इंशाल्लाह आपका जो ऑर्डर है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो चलें जी, अल्लाह खैर करे, खैरियत से पहुँचे और फिर आपसे मिलते हैं आप जी। तो जी पेमेंट कर दी है और इंशाल्लाह आज कंप्लीट हो जाएगी। यार मैं पेमेंट कर रहा था, मुझे एक बात याद आई, आप लोगों से शेयर कर दूं कि जिस आप किसी को भी इस तरह पेमेंट करते हैं तो उसको कहें कि यार रसीद लाजमी बनवाएं, ठीक है। सबूत होना चाहिए कि आपने पेमेंट कर दी है, ठीक है। चाहे जैसे एक पर्ची होती है, लेकिन अगले के दिल में एक डर तो होता है कि यार मैंने रसीद बना के दी है। तो चलें जी, अभी चलते हैं घर और फिर आपसे मिलते हैं। हाँ जी, तो जी अभी हम आ गए हैं राना साहब के पास। मेरी बाइक का जो है हारन जो है वो नहीं चल रहा है यार। मैंने राना साहब को कहा कि राना साहब चेक करो इनू की बीमारी पै गई है। बड़ा हरामी हो बेटा। तो अभी जो है राना साहब चेक कर रहे हैं, ठीक है, और नेक्स्ट जो रूटीन है फिर आपको दिखाते हैं। हाँ जी, तो जी अभी हम आ गए हैं हवेली में। हवेली में क्या लेने आए हैं यार, हमारा पंखा जो है घर वाला वो ख़राब हुआ, जो मैं छत पे इस्तेमाल करता हूँ, ठीक है। और ये पंखा जो है हमारी काऊ ने तोड़ दिया, ये देखें, ठीक है। अब वो उसकी जो है वेंडिंग, उस पंखे की जो है वेंडिंग ख़राब हुई है, ठीक है। तो मैंने भाई को कहा कि ये मोटर जो है उसमें फिट कर देते हैं और उसका जो है फिर जुगाड़ लगा, इस पंखे की कोई सेकंड हैंड मोटर और ढूंढेंगे, इस पे वो फिट करवाएंगे। तो चलें जी, अभी जाते हैं भाई के पास और उसको मशवरा देते हैं ये वाला और अपना काम करवाते हैं। पहुंच गए हैं बाइक वॉश करवाने। मैं यार आया था एक काम छोटा सा इधर, ठीक है, तो मैंने कहा बाइक काफ़ी गंदी हुई है, इसको वॉश करवा लें। तो अभी जो है बाइक भाई जो है पानी शानी मार रहे हैं बाइक को। इसके बाद सरफ लगा के शैम्पू करेंगे इसको और फिर फाइनल लुक आपको दिखाते हैं। यार ये तो पानी मारने से ही चमक गई है। मैं कहता हूँ भाई ठीक है, बस इतना ही काफ़ी है, जो 10-20 रुपए बनते हैं वो ले लो। तेरा बाप यहाँ छोड़कर गया था कि तेरी माँ? ठीक है, बस ठीक है, सरफ शैम्पू रहने दो, क्या क्या। तो लो जी, अभी जो है भाई सरफ का लगा रहे हैं, बाइक साफ़ कर रहे हैं, सरफ मार रहे हैं, ठीक है, शैम्पू यानी के कर रहे हैं। अभी भाई इसको लश पश कर देंगे, ठीक है, चमका देंगे। लो जी, तो और ईंटें आ गई हैं, भाई उतार रहे हैं ईंटें, ठीक है, पेमेंट उनको कर रहे हैं सुबह और अभी ईंटें भेज देंगे आज सारी। ये आ गई हैं, 2 रेड़े ये लगे हैं, 2 खाली हो गए हैं और 2 पीछे वो रक्षे खड़े हुए हैं आके, ठीक है। अभी भाई जो है ईंटें उतार लें, इनको पानी शानी ठंडा पिलाते हैं और फिर देखते हैं नेक्स्ट हमारी रूटीन क्या है, ठीक है। गर्मी बहुत ज़्यादा है यार, मुझे तो लगता है मेरा कलर काला हो जाएगा। हाँ जी, तो जी अभी तकरीबन 7,000 जो है ईंट ये आ गई है। पता ही नहीं चल रहा कि ये 7,000 आ गई है, लेकिन
जो पैसे दिए हैं उनसे पता चल रहा है कि ये 7,000 आई है। तो अभी जो है एक रेड़ा वो भाई कह के गया और आ रहा है, ठीक है। ये हमारी हो जाएगी 7500 यानी कि 7500, और बाकी वो कह रहा है कल आएगी, ठीक है। तो मैंने कहा चलो ठीक है भाई, कोई बात नहीं। और अभी जो है उसका वेट कर रहा हूँ कि यार वो आए, मैं काउंटिंग करके फिर ही जाऊँ घर, सही है। क्योंकि यार पता नहीं चलता, 10 घंटे भी गायब होगी तो किन्नार हो जाना सब कुछ। अभी वो आ जाता है तो फिर चलते हैं घर। हाँ जी, तो जी अभी आ गया है हमारा दोपहर का खाना। मजा आया। खाने में है राइस और साथ है रायता, और मेरे साथ है अबीहा काका, ठीक है। तो अभी जी खाना शाना खा लें, फिर आपसे मिलते हैं। यार गर्मी बहुत ज़्यादा है, शदीद गर्मी हो गई है भाई। आप लोग अपने सर में पानी ठंडा डालते रहें, जैसे वो नहीं अभी हम मजाक उड़ा रही है मेरी व्लॉगिंग का, हाथ नहीं होगी वैसे। तो यार अपने सर में पानी डालते रहें, जैसे वो नहीं होता कि किसी को कोई काम करें तो उसको कहते हैं कि तेरे तो सिर से पानी पै गया है, नहीं। वो वाला पानी नहीं, ठंडा पानी डालते रहें। और साफ़ा वगैरह जो भी है, धूप में निकलते हैं तो सर पे लेके निकलें, बहुत ज़्यादा है। तो चलें जी अभी खाना शाना खाते हैं और फिर आपसे मिलते हैं। हाँ जी, तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जी, आ गई है बारिश, ज़बरदस्त बारिश हो रही है जी, चेक करें, ठीक है। और रही है और बारिश भी हो रही है, शुक्र है मौसम सही हुआ है, नहीं तो इतनी ज़्यादा गर्मी थी, मैं काला हो जाना था। अच्छा। काला क्या, डार्क ब्लैक हो जाना था। तो यार अभी बारिश इंजॉय कर रहे हैं, छत पे आए हैं, ये काके हमारे भी आए हैं छत पे, ठीक है। अहमद साहब चारपाई तोड़ने लगे हुए हैं। वो स्टूल पहले रखो, स्टूल रखो, रोजी रोटी या मेरी है। स्टूल को यार मैंने कहा नीचे रख के आओ, ठीक है, ऐसे बारिश में ख़राब हो जाएगा, रात को काम शाम भी तो करना होता है। तो अभी यार बारिश हो रही है, एंजॉय कर रहे हैं। मैं वैसे भी अभी नहाया हूँ, ठीक है, और बड़ा ठंडा ठंडा काम फील हो रहा है। तो बारिश को एंजॉय कर रहे हैं छत पे आके। और अभी जो है चाय शाय पियेंगे नीचे जाके, ठीक है। फिर आपसे मिलते हैं नेक्स्ट मोमेंट में। अभी जाते हैं हवेली में जानवरों को भी जाके देखते हैं, नहीं तो अब्बा जी से पड़ जानी है गालियाँ मुझे। यार किस्मत इतनी ख़राब हुई है कि मैं बता नहीं सकता। नहा के निकला हूँ तो आंधी आ गई है, छत पे आया हूँ बारिश में नहाने तो धूप निकल आई है। चेक करें, सूरज निकला हुआ और बारिश हो रही है। कहते हैं कि जब धूप निकली और बारिश हो रही हो, क्या गिद्दड़ी का शादी हो रही है उसकी। खाओ माँ कसम। ऐ गल कदों हुई है। यार ये बात कितनी सच है आपने मुझे बतानी है, ठीक है। यार बारिश हो रही है, सूरज मियाँ चमक रहे हैं, ये क्या है, किस्मत ख़राब है। लो जी अभी अहमद के साथ मेरी शर्त लग गई। अहमद ने मुंह से जो है बारिश के बूंदे जो आ रही हैं कैच करियाँ, यानी कि कैच करके वहानी है। चलो अभी मजा आएगा ना भिड़ो। स्टार्ट। मुंह उत्ते कर, तेरा ते मुंह वेख के बारिश ही खत्म हो गई है। चलो चलो शाबाश, ट्राई अगेन। अहमद ते मुंह चेक भी नहीं करनी जा रही है, ठीक है। ते बाकी मुंह ते पैर रही ने जिवें मुंह ते लादा पईयां होईयां ने। क्या बोला तूने? से पहले के व्लॉग के चक्कर में मोबाइल जो है खतरे में जाए, नीचे चलते हैं चुप करके। हाँ जी, तो जी अभी पहुंच गए हैं हम हवेली में। अब्बा जी जो हैं चारा शारा डाल गए हैं जानवरों को, ठीक है। क्या देख रहा है भाई, क्या देख रहा है? सोना बच्चा नहीं कभी देखा तुमने? नहीं। सोना लड़का नहीं देखा शायद इसने मेरी तरफ, इसलिए देख रहे हैं। या मुझसे कह रहे हैं कि भाई सेल्फी, एक सेल्फी सर प्लीज। अरे कौन भौंक रहा है ये बदतमीज? कोई बात नहीं, कह देंगे, आएगा टाइम, ये भी आएगा। लेकिन यार जो मर्जी ले, सेल्फियां ले, चाहे मेरी पपियां ले। बड़ा हरामी हो बेटा। नहीं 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 नहीं,
यार कोई बात नहीं, जैसे मर्जी सेल्फियाँ ले, लेकिन आपने भाई को दबा के सपोर्ट करनी ही करनी है, ठीक है। तो अभी जो है बिना वक्त को ज़ाय करते हुए हमारे चुप कर बे कुत्ते। जो छोटे छोटे बछड़े हैं उनके आगे चारा नहीं है, उनको चारा डालते हैं और फिर मिलते हैं। और ये भी मेरी तरफ देख रही हैं कि शायद इनको भी मैं प्यारा लगता हूँ। तो चलें जी, काम कर लें फिर। हाँ जी, तो जी जानवरों को चारा शारा डाल दिया। अभी आए हैं राना साहब, ठीक है। राना साहब कह रहे हैं ईंटें आ गई हैं, लगता है तुम्हारी शादी करने लगे हैं। मैंने इतनी खुशी। कहा नहीं, भूल जो ये दिन कदे नहीं आने। क्यों नहीं आएंगे साले भरा दा विआह सानू गोडे गोडे जा किट्टे गोडे जा गिट्टे गोडे तो मुराद ज्यादा चा। ਤੇ ਚਲੋ ਜੀ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਚੱਲੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ यार साडे भाई Personal का काम। फुल सपोर्ट किया करो, साडे भाई ने फुल सपोर्ट किया करो। बेचारा ना तो शर्म मार के अपनी लगा रहता बेचारा, ਤੇ बड़ा औखा काम है कहदा। ਯਾਰ ਇਹਦੀ ਭਾਵੇਂ ਘਰ ਨਹੀਂ ਮਨੀਂਦੀ, ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੰਨ ਲਓ। ਯਾਰ ਅਸੀਂ ਤਿੰਨੇ ਇੱਕੋ ਜਿਹੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਸਾਡੀ ਤਿੰਨਾਂ ਦੀ ਮਨੀਂਦੀ ਹੈਗੀ। ਤੇ चलो जी, निकलन लगे हैं असी फिलहाल, तो बाकी फिर मिलने हैं दोनों। हम आ गए हैं हवेली में, ठीक है। और अब्बा जी जो हैं वो दूध निकाल रहे हैं और मैं अंदर नहीं जाऊंगा क्योंकि जो काऊ हैं वो मुझे देख के शर्माती हैं, फिर दूध अच्छा। कम देती हैं। तो इसीलिए अब्बा जी जो हैं दूध निकाल रहे हैं। अभी दूध शूध निकाल के घर जाएंगे, जाके खाना शाना खाते हैं, फिर मिलते हैं आपसे। तो जी क्या हाल है, ठीक है। टाइम हो गया है रात के तकरीबन 10:30 का, और अभी मौसम जो है हैवी वाला हुआ है यार, ज़बरदस्त ठंडी ठंडी हवा चल रही है और बादल गरज रहा है, ठीक है। उम्मीद है कि बारिश भी आएगी। अल्लाह करे बारिश आए, कोई गर्मी का ज़ोर कम हो, नहीं तो पागल हो जाएंगे हम तो जी अभी जो है रात हो गई है। तो ये थी हमारी आज की रूटीन कुछ। तो मिलते हैं आपको एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक। तो जी बारिश आना आहिस्ता आहिस्ता स्टार्ट हो रही है, तो जल्दी से व्लॉग को एंड करते हैं। तो ये थी हमारी आज की रूटीन, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई है। अगर पसंद आई है तो काइंडली चैनल को करते लाइक एंड सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन से मिलता रहे। और यार जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करवाएं, धड़ाधड़ सब्सक्राइब करवा दें जल्दी से। तो चलें जी, अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। बारिश आ गई, अल्लाह हाफिज़।